तो देखिए फ़िलहाल अभी हम हैं गया जंक्शन पर। समय हुआ देखिए 5:25 शाम का। और देखिए एक पैसेंजर ट्रेन आई है 5 मिनट प्लेटफॉर्म पर, जो कि 6 बजे खुलेगी पटना के लिए। और ये इसलिए दिखा रहा है ना कि दिक्कत ये है ना कि गया जंक्शन से 6 बजे और 6:45 के बाद कोई भी ट्रेन नहीं है जो कि पटना को जाती है। यानी कि जो भी मखदूमपुर, टेहटा, जहानाबाद या तरेगना के आसपास का जो पैसेंजर है उस सब के लिए बहुत दिक्कत होता है। इसलिए देखिए बहुत ज़रूरी है कि 6 बजे और 6:45 के बाद जनशताब्दी और वंदे भारत के बाद एक पैसेंजर ट्रेन चाहिए जो कि रात को 9 या 9:30 के आसपास प्रोवाइड कराया जाए, जिससे कि इस रूट का जो पैसेंजर का परेशानी है शाम वाला, रात वाला, वो दूर हो सके।